हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ट्राई टू मेक। आज हम ट्रैक्टर की रिंग पे बाहर की तरफ कुछ एक्स्ट्रा क्लैंप फिट करेंगे ताकि ट्रैक्टर का जो कैजुअल है उसका स्पोक का हाइट थोड़ा कम हो और वो कैजुअल टूटे कम।
Thanks for watching this video and please like and subscribe with bell notification.